लाइक करें और सब्सक्राइब करें। और आपको है ना ऐसी ऐसी डरावनी जगह का पता बताएंगे और दिखाएंगे भी जरूर। और रात के 12 बजे हम इस लोकेशन पे आएंगे और आपको पूरा विजिट कराएंगे, पूरी जगह देखेंगे। और बहुत डर लग रहा है यार इस जगह पे, तो मेरे को दिन में भी बहुत डर लगता है। तो नहीं मेरा बहुत डर लगता है यार इस लोकेशन पे मेरे को, आवाजें भी आती है दिन में और रात में, बहुत भयानक। लाइक करें और सब्सक्राइब करें, नया यूट्यूब चैनल खुला है विराट प्रजापति नाम से। राइट साइड